राशि न्यूज चैनल, सच है तो बोलेगा। राष्ट्रीय पंचायती राज प्रधान संगठन के नेतृत्व में वाराणसी की 8 ब्लॉकों के 604 ग्राम प्रधानों ने पंचायतों के विकास कार्यों को गति देने और ग्रामीण हितों को ध्यान में रखते हुए ग्राम प्रधानों के कार्यकाल में 1 वर्ष की वृद्धि किए जाने की मांग उठाई है। वहीं इस संबंध में संगठन की ओर से जिलाधिकारी एवं मुख्य विकास अधिकारी के माध्यम से शासन को ज्ञापन भेजा गया है। बता दें कि इस दौरान संगठन के जिला अध्यक्ष राकेश कुमार सिंह ने कहा कि कोविड काल, प्रशासनिक प्रतिबंधों और विभिन्न परिस्थितियों के चलते ग्राम पंचायतों के कई विकास कार्य प्रभावित हुए हैं। वहीं इसके बावजूद ग्राम प्रधानों ने गांव-गांव तक सरकार की योजनाओं को पहुंचाने, जरूरतमंदों की सहायता करने, स्वच्छता अभियान चलाने तथा जनहित के कार्यों को निरंतर आगे बढ़ाने का कार्य किया है। वहीं उन्होंने कहा कि वर्तमान समय में अनेक महत्वपूर्ण विकास योजनाएं अभी अधूरी हैं, जिन्हें पूरा करने के लिए ग्राम प्रधानों को अतिरिक्त समय दिया जाना जरूरी है। इसी उद्देश्य के साथ संगठन ने आप 1 साल दें, हम 5 साल देंगे का नारा देते हुए सरकार से ग्राम प्रधानों का कार्यकाल 1 वर्ष बढ़ाने की मांग की। प्रधान संगठन ने यह भी मांग की कि यदि कार्यकाल विस्तार किया जाता है तो उस अवधि में वर्तमान ग्राम प्रधानों को ही प्रशासन नियुक्त किया जाए, ताकि विकास कार्यों की निरंतरता बनी रहे और ग्रामीण जनता को किसी प्रकार की असुविधा का सामना न करना पड़े। संगठन का कहना है कि पंचायत स्तर पर चल रही योजनाओं को बीच में रोकने से ग्रामीण विकास प्रभावित होगा, इसलिए जनहित में कार्यकाल विस्तार का निर्णय लिया जाना चाहिए। ज्ञापन हम प्रदेश अध्यक्ष के निर्देश पे यूपी के समस्त जिला में जिलाधिकारी को एक पत्रक देना था, जिसमें पत्रक के माध्यम से बताना है कि 26 मई को हम लोगों का कार्यकाल समाप्त होता है। हम लोग आज 3 महीने पहले से सरकार से कह रहे थे कि हम लोगों का चुनाव समय से कराया जाए। जब चुनाव से समय से नहीं कराए तो हम लोगों का एक ही मांग है कि प्रशासक के रूप में प्रधान ही रहे, और उसके साथ साथ हमारे वाराणसी जिला के 694 ग्राम प्रधान का एक ही आवाज़ है कि आप हमें 1 साल दो, हम आपको 5 साल देंगे। जैसा कि प्रधान अगर प्रशासक के रूप में चुने जाते हैं, हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी लगातार मुख्यमंत्री जी से वार्ता कर रहे हैं। अभी 1 हफ्ता पहले भी किए थे। लगातार इसमें हम लोगों को आश्वासन भी मिला है। मैं सरकार से ही उम्मीद चाहता हूँ कि प्रधान ही प्रशासक के रूप में रहे। जैसा कि हमारे मुख्यमंत्री जी ने लखनऊ में 58,000 प्रधानों को बुला करके वहाँ पे सम्मानित किए थे। अब मंच से उन्होंने कहा था कि अब डबल इंजन की सरकार नहीं, अब ट्रिपल इंजन की सरकार चलेगी। तो हम लोग ट्रिपल इंजन की सरकार में हैं, तो हम यही चाहते हैं कि जैसे माननीय मुख्यमंत्री जी ने सम्मान दिया है ट्रिपल इंजन सरकार की, तो हम लोगों को अपने साथ जब तक चुनाव नहीं होता है तब तक प्रशासक के रूप में लेकर चले।